نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والكاظمين الغيظ والعافين من الناس صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه بحمد الله تعالى. آج ہم اہل بیت طہار کے ایک روشن ستارے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں اس مجلس کو سجائے بیٹھے ہیں. اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں خالق کائنات ہم سب کو اہل بیت طہار کے ساتھ سچی محبت اور ان کے نقش قدم کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا والکاظمین الغیظ, اور غصے کو پی جانے والے, والعافین عن الناس, اور لوگوں سے درگزر کرنے والے. یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی خاص بندوں کی صفات بیان کی ہیں, اور انہی صفات کے ضمن میں ہم نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کو دیکھنا ہے کہ وہ کتنا درگزر کرنے والے تھے, کتنا معاف کرنے والے تھے, اور کس قدر وہ غصے کو پی جانے والے تھے. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت طیبہ کے حوالے سے شروع میں میں عرض کرتا چلا جاؤں کہ آپ کا نام اسم گرامی حسن ہے, اور لقب ہے تقی اور سید, اور کنیت ہے ابو محمد, اور آپ سبط رسول سے بھی مشہور ہیں اور سبط اکبر سے بھی مشہور ہیں, بلکہ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک ارشاد فرمایا, فرمایا الحسن والحسین ریحانا یا فی الدنیا, فرمایا حسن اور حسین یہ دونوں میرے جنت دنیا میں پھول ہیں. اللہ اکبر. اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ریحانۃ الرسول بھی کہا جاتا ہے, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھول. یہی وجہ ہے کہ باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. تو اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے آپ کے پورے گھرانے کو, کچھ لوگ تو حضرت کریم آقا علیہ السلام کو نور نہیں مانتے, اعلیٰ حضرت نے تو آپ کے سارے گھرانے کو ہی نور کہہ دیا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. اللہ اکبر. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ 15 رمضان المبارک میں 3 ہجری کو رات کے وقت میں مدینہ میں پیدا ہوئے, اور جس وقت پیدا ہوئے تو حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا انہوں نے آ کے حضور کی بارگاہ میں جب یہ خوشخبری سنائی تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ حسن کو میری طرف لے کر آؤ, یعنی میرے سامنے لے کر آؤ. جب پیش کیا گیا تو حضرت مولا کائنات سے فرمایا علی کیا نام رکھا ہے شہزادے کا؟ عرض کیا حضور آپ کے ہوتے میری کیا مجال کہ میں کسی کا نام رکھوں. بہرحال آپ نے اگر پوچھا ہے تو میرے ذہن میں ابھی اس کا نام جو آیا ہے میں یہ سمجھتا ہوں اس کا نام حرب رکھ دیتے ہیں. عربی کے اندر حرب کہتے ہیں جنگ کو, جنگ کو, جو چونکہ خود جنگجو ہیں تو اپنے بیٹے کو بھی بہادری کا ایک نام دینا چاہتے ہیں. لیکن آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, فرمایا ہم اس کا نام حسن رکھتے ہیں. اللہ اکبر. بلکہ ایک روایت میں تو یوں آتا ہے کہ آقا علیہ السلام کچھ نہ بولے اور خاموش رہے یہاں تک کہ حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور فرمایا کہ جبریل اس کا کیا نام رکھا جائے. تو عرض کرنے لگے کہ اے اللہ کے رسول, اللہ تعالیٰ نے آپ کو, آپ کے بعد حضرت مولا کائنات کو ایسے ہی رکھا ہے جیسے حضرت موسیٰ کے بعد حضرت ہارون کو, تو جو حضرت ہارون علیہ السلام کے شہزادوں کے نام ہیں انہی ناموں میں سے ایک نام جو ہے حضرت مولا کائنات کے شہزادے کا رکھ دیجیے. تو سرکار نے فرمایا کہ جبریل حضرت ہارون کے بیٹے کا نام کیا تھا؟ عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ حضرت ہارون علیہ السلام کے بیٹے کا نام تھا شبر. تو فرمایا کہ عرب کی لغت میں شبر کا معنی کیا ہے؟
तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अर्ज करने लगे कि या रसूलल्लाह, शब्बर का माना अरबी लुगत के अंदर हसन होता है। तो हुजूर फरमाते हैं फिर हम इसका नाम हसन रखते हैं। और अरब के अंदर हसन नाम हजरत इमाम हसन के नाम से पहले किसी का भी नहीं रखा गया। ये जन्नती नाम है जो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हुजूर सईद आलम सुसम की बारगाह में पेश किया और हुजूर ने हजरत इमाम हसन का नाम रख दिया। अल्लाह अकबर। हसन निकला है हुसन से। हसन किससे निकला है? हुसन से निकला है। और हुसन के लिहाज से देखा जाए तो हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, फरमाया कि हजरत इमाम हसन से बढ़कर हुजूर से मुशाबे कोई भी नहीं था। यानी अगर हम अकाली सलाम के विसाले जाहरी के बाद ये इरादा रखते कि हम हुजूर का चेहरा देखें तो हम हजरत इमाम हसन को देख लिया करते, तो गोया ऐसे ही था जैसे हमने हुजूर को देख लिया। यानी सरकार सईद आलम सल्लम से आपकी आल में, आपकी औलाद में सबसे ज्यादा जो मुशाबत रखने वाली शख्सियत थी वो हजरत इमाम हसन की थी। अल्लाह ताला ने आपको बड़ा हुस्न व जमाल अता फरमाया और आपकी सिफात भी बड़ी कमाल की हैं। हजरत दाता हुजूर गनबख्श रहमतुल्लाह ताला ले कशफुल महजूब शरीफ के अंदर लिखते हैं, हजरत इमाम हसन रदील्ला तन की सीरत के अंदर आप फरमाते हैं कि हजरत इमाम हसन रदील्ला तन की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ, तो उसने आते ही तरह तरह की जो है वो बुरी भली बातें सुनानी शुरू कर दी। यहाँ तक कि इस हद तक पहुंच गया कि हजरत इमाम हसन रदील्ला तआला के नसब पर जो है वो तान करना शुरू कर दिया, आपके आबाओ अजदाद को बुरा भला कहना शुरू कर दिया, हजरत मौलाए कायनात को, हुजूर ताजदारे कायनात सल्लम को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। हजरत इमाम हसन रदील्ला तआला ने सुनते रहे सुनते रहे, यहाँ तक कि आपने अपने गुलाम से कहा कि भाई हमारे घर में क्या पड़ा हुआ है? तो अर्ज करने लगे, हुजूर कुछ ये पड़ा हुआ है। तो आपने वो जो कुछ भी था आपने उसको अता कर दिया और फरमाया कि अभी हमारे पास इतना ही है, ये ले जाओ, अगर कुछ और होता तो हम और भी हाजिर कर देते, लिहाजा इस पर हमें माफ कर दो, हम हमारे पास जितना था वो पेश कर दिया, अगर और होता तो और भी दे देते। वो शख्स फौरन खामोश हो गया, कहने लगा कि हजरत मैंने सिर्फ आपकी ये अलामत देखनी थी कि अल्लाह वाले जो हैं हजरत करीमा का सलाम की औलाद में जो आपके जो ख़ानदान के अफराद हैं उनमें ये गुस्सा पीने वाली सिफत कहाँ तक पाई जाती है। तो मैंने आपको बुरा भला कहा, आपके आबाओ अजदाद को बुरा भला कहा, कितना मैंने आपको तान किया, लेकिन आपके चेहरे पर शिकन भी नहीं आई और आपने गुस्से से मुझे देखा भी नहीं, बल्कि बजाय गुस्से से देखने की आपने गुलाम से कहा कि घर में जो कुछ भी है इसको अता कर दो और जितना है इस इतने पर जो है वो इक्तफा कर लो, अगर कुछ और भी होता तो हम और भी पेश कर देते। यहाँ तक हजरत इमाम हसन रदील्ला तआला अन्हु दूसरों को माफ कर दिया करते थे। और बर्दाश्त हिलम देखें कितना है, कुव्वत बर्दाश्त देखें कितनी है। हमें अपनी जात के एतबार से कोई बुरा कह दे तो हम उसके गले पड़ जाते हैं। इमाम हसन के खुद बुरा कहा जा रहा है, उनके अबाउ अजदाद को बुरा कहा जा रहा है, यहाँ तक कि उनके नाना को बुरा कहा जा रहा है और गालियां तक बकी जा रही हैं, लेकिन हजरत इमाम हसन रदील्ला तआला अन्हु जो है उसको कुछ नहीं कहते, बल्कि आप खामोशी से सुनते रहते हैं और जिस वक्त आप अपने गुलाम से कहते हैं तो फिर उसको जो है वो कुछ ना कुछ उसकी खिदमत कर दी जाती है। ये हजरत इमाम हसन रदील्ला तआला अन्हु की शान है। अल्लाह ताला ने आपको ये सिफत इस कदर कमाल की अता फरमाई थी। एक गुलाम को आपने फरमाया फरमाया जाओ भाई खाने के लिए सालन लेकर आओ, तो वो गुलाम सालन लेने के लिए जब गया तो सालन लेकर वापस आ ही रहा था कि रास्ते में उससे बर्तन गिरा और टूट गया। वो घबरा गया कि अब पता नहीं क्या होगा, हजरत इमाम हसन रदील्ला तआला पता नहीं क्या कह देंगे। लेकिन अचानक से हजरत इमाम हसन रदील्ला तआला जब देखा बर्तन टूटने की आवाज़ से मुतवज्जे हुए तो आपने फरमाया कि क्या हुआ? तो उसने साथ ही कुरान की आयत पढ़ दी, कहने लगा वल काज़िमीन अल गैज़, कि अल्लाह वाले वो हैं जो गुस्से को पी जाते हैं। तो आपने फरमाया मैंने पी लिया गुस्सा, मुझे कोई गुस्सा नहीं आया, मैंने गुस्सा पी लिया। तो साथ ही कहने लगा वला आफीन अनिन नास, वो तो लोगों से दरगुदर भी कर देते हैं। आपने फरमाया मैंने माफ भी कर दिया। और साथ ही कहने लगा वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। तो फरमाया जा मैंने तुझ पर एहसान किया और तुझे आज़ाद कर दिया। यहां तक हजरत इमाम हसन रदील्ला तआला की शख्सियत है कि उससे बर्तन टूटा, हमारे यहाँ कोई बर्तन टूट जाए सही, आफत जो है वो आ जाती है कि तूने बर्तन तोड़ा तो तोड़ा क्यों, इसके जैसा तो बर्तन जो है वो पूरी मार्केट में मौजूद नहीं है, तूने बर्तन तोड़ दिया, इतना कीमती बर्तन था। लेकिन हजरत इमाम हसन रदील्ला तआला ने कोई बात नहीं की,
बल्कि आप जब मुतवज्जे हुए तो उसने साथ ही कुरान की आयत पढ़ी तो कहा कि हुजूर वल कादिमीन अल गैज, अल्लाह वाले वो हैं जो गुस्से को पी जाते हैं। तो हमने फरमाया मैंने गुस्सा पी लिया। कहने लगा हुजूर अल्लाह वालों की सिफत ये भी है कि वो दरगुदर करते हैं। फरमाया मैंने माफ़ भी कर दिया। कहने लगा हुजूर उनकी सिफत ये भी है कि वो एहसान किया करते हैं। फरमाया जा मैंने एहसान किया और तुझे माफ़ कर दिया। अल्लाह अकबर। हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु जिस वक़्त इनसे हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह तआला ने सुलह की और कुछ शरायत तय कर ली, तो उसके बाद हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो हाकिम बन गए और हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु का उन्होंने वजीफ़ा एक सालाना मुकर्रर कर दिया कि इतना वजीफ़ा हुकूमत की तरफ से जो है उनको दिया जाएगा। एक मरतबा ऐसा हुआ कि हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु का वजीफ़ा थोड़ा लेट हो गया तो हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ जो है वो ख़त लिखने का इरादा रखते थे कि मैं ख़त लिखूं कि हालात जो हैं वो अच्छे नहीं हैं, तो लिहाजा मैं ख़त लिख देता हूं कि अमीर मुआविया मेरा वजीफ़ा जल्दी भेज दें। अभी ख़त लिखने का इरादा ही किया था, फिर कहने लगे किसी इरादे से आपने वो ख़त ना लिखा और छोड़ दिया। बाद में आका अलैहिस्सलाम की ज़्यारत हुई और फरमाया कि हसन तुम इस दुनियावी गर्ज़ के लिए एक बंदे से जो है वो उम्मीद रखते हो, अल्लाह से उम्मीद क्यों नहीं लगाते। और हुजूर ने एक दुआ सिखलाई और इसको भी दाता साहब ने अपनी कशफुल मजूब शरीफ में लिखा हुआ है। फरमाया हजरत इमाम हसन ने हुजूर की सिखाई हुई दुआ जो है वो पढ़ी और एक हफ्ते के अंदर अंदर ही जो है हजरत अमीर मुआविया की तरफ से जो है वो ख़त भी आ गया माजरत का और साथ जो है वो वजीफ़ा भी आ गया। 1,00,000 जो है वो धर्म का एक माहदा तय हुआ था कि इतना इनको वजीफ़ा दिया जाएगा, लेकिन फिर 1,50,000 दिरहम जो है वो पेश किए गए और साथ ये भी कह दिया गया कि हज़रत अमीर मुआविया ने ख़त लिखा और अर्ज़ किया हज़रत इस दफ़ा ताखीर के लिए माजरत चाहता हूँ और 1,00,000 की बजाय 1,50,000 भेज रहा हूँ, कबूल कर लीजिए। यानी अमीर मुआविया का भी पता चला कि वो इमाम हसन से किस कदर मोहब्बत करते हैं कि अगर ताखीर हुई है तो उस पर माजरत कर रहे हैं, हालांकि उम्र में बहुत बड़े हैं, लेकिन इसके बावजूद सैयद ज़ादों का एहतराम क्या है ये हज़रत अमीर मुआविया बता रहे हैं। यहाँ तो हमारे यहाँ अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु को हज़रत इमाम हसन का दुश्मन डिक्लेयर किया जाता है, हालांकि ऐसी बात नहीं है। सहाबा किराम के बारे में कुरान खुद कहता है रुहमा बैनहुम, आपस में बड़े रहीम और बड़े जो है वो मोहब्बत करने वाले, अशिद्दा अलल कुफार, हाँ जब काफिरों के मुकाबले में खड़े होते हैं तो फिर बड़े सख्त होते हैं। यानी जब आपस में होते हैं तो शीर व शकर, लेकिन जिस वक्त दुश्मन के मुकाबले में होते हैं तो शीशा पिलाई दीवार बन जाते हैं। तो आपस में सहाबा का कोई इख्तिलाफ नहीं था। आका इस्लाम ने खुद फरमाया एक दफ़ा हुजूर मिंबर पर जलवागर हैं और मिंबर पर जलवागर होने के साथ ही आपके जो है वो रान के ऊपर आपके जो है पहलू पर हजरत इमाम हसन रदिल्ला तआला जलवागर हैं और हुजूर कभी हजरत इमाम हसन का चेहरा देखते हैं, कभी मजमे की तरफ देखते हैं, कभी इमाम हसन का चेहरा देखते हैं, कभी मजमे की तरफ देखते हैं और साथ ही मजमे की तरफ मुखातिब होकर फरमाया लोगों सुन लो, ये मेरा शहजादा हसन है और अनकरीब अल्लाह ताला इसके सदके से मेरी उम्मत के 2 ग्रोहों में सुलह करवा देगा। और फिर वो वक्त तारीख ने देखा कि हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत अमीर मुआविया के साथ सुलह करके एक बहुत बड़े जो है वो फितने से उम्मत को महफूज कर लिया। ये हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु की कुर्बानी है। बल्कि हमारे उलमा फरमाया करते हैं कि हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के साथ हज़रत इमाम हसन ने सुलह की है, लिहाजा इमाम हसन ने जिस वक़्त उनको इस काबिल समझा था तो सुलह की थी ना, कि वो इस बात के अहल थे कि वो तख्त पर बैठ सकें, वो सिहाबी हैं, वो तख्त संभाल सकते थे, इसलिए उनके साथ सुलह कर ली। अगर वो जालिम होते तो कभी भी जो है हज़रत इमाम हसन रदिल्ला ताला अन्हु उनके साथ सुलह न करते। और फिर उनका वजीफ़ा कबूल करना ये भी एक दलील थी कि जालिम जो होता है उसकी कमाई भी हराम होती है। हज़रत अमीर मुआविया ने जब वजीफ़ा मुकर्रर किया और जो वजीफ़ा दिया जाता था हज़रत इमाम हसन उसको कबूल करते थे और हज़रत इमाम हसन का ये कबूल करना इस बात की तरफ इशारा था कि हज़रत अमीर मुआविया ज़ालिम नहीं है, आदिल हैं और वो जो उनकी तरफ से वजीफ़ा आता है वो बिल्कुल पाक और हलाल होता है। लिहाजा हज़रत अमीर मुआविया के साथ हज़रत इमाम हसन का कोई जो है वो इस तरह का मामला नहीं था। लोग बस इस तरह की बातें करते हैं, हमें अपना अकीदा और अपनी डायरेक्शन जो है वो सीधे रखनी है। हमने हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु का भी तज़किरा करना है और क्यों ना करें कि अहले सुन्नत का है बेड़ा पार अस्हाब रसूल, नजम हैं और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। यानी आका अलैहिस्सलाम के सहाबा
और सिहाबा के साथ साथ अहले बैत तहार, ये दोनों वो हस्तियां हैं कि जिनके साथ जब तक हम इनसे वाबस्ता नहीं होंगे हम अहले सुन्नत कहला ही नहीं सकते। सुन्नी वही है कि जिसके एक हाथ में दामने सिहाबा हो और एक हाथ में दामने अहले बैत तहार हो। जो सिहाबा को तो माने अहले बैत को छोड़ दे वो भी सुन्नी नहीं, और जो अहले बैत को माने सिहाबा को छोड़ दे वो भी सुन्नी नहीं है। तो इसलिए सरकार ने फरमाया कि सिहाबा सितारों की माने दें और अहले बैत कश्ती नूह की माने दें। सितारों से रहनुमाई लेकर इस कश्ती पर सवार होकर सफर करोगे तो जन्नत तक पहुंच जाओगे, लेकिन अगर सितारों की रहनुमाई छोड़कर कश्ती पर सवार होगे तो समंदर में दरबदर भटकते रह जाओगे, और अगर कश्ती छोड़कर रहनुमाई सितारों से लेते हुए समंदर में कूद जाओगे तो डूब जाओगे। लिहाजा फरमाया दोनों से तुम्हें वाबस्ता होना पड़ेगा, कश्ती पर सवार भी होना पड़ेगा और सितारों से रहनुमाई भी लेनी पड़ेगी। तो इस वजह से हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात हैं, और हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ये अकीदा है कि हम घर वालों को भी मानते हैं और हर दर वालों को भी मानते हैं। इमाम हसन रदिल्लाह ताला अन्हु के बारे में अहले सुन्नत को बदनाम किया जाता है कि सुन्नी हज़रत इमाम हसन का तذکرہ नहीं करते। तो मैं आज इस मजलिस को सजा कर ये बताना चाहता हूँ कि जिस कदर इमाम हसन का तذکرہ सुन्नी करते हैं कोई भी नहीं करता। हमारे वो सर के ताज हैं, बल्कि सुन्नी तो यहाँ तक कहते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन से भी ज़्यादा बड़ा मरतबा हज़रत इमाम हसन का है। वजह क्या है कि हज़रत इमाम हसन रदिल्लाह ताला अन्हु की घड़ियाँ हुजूर की कुर्बत में ज़्यादा गुजरी हैं बजाय हज़रत इमाम हुसैन के। तो यकीनन हुजूर की वजह से हर एक को मरतबा मिलता है ना, तो हुजूर के पास जिसकी घड़ियाँ ज़्यादा बीती हैं, जिसने हुजूर के पास ज़्यादा वक्त बिताया है, उसका मरतबा उससे ज़्यादा जो है वो बुलंद है कि जिसने हुजूर से के पास कम मरतबा जो है और कम वक्त बिताया। लिहाजा हज़रत इमाम हसन चूँकि इमाम हुसैन से बड़े हैं और बड़े होने की वजह से इनका वक़्त हुजूर के पास ज़्यादा गुजरा है, लिहाजा इनका मरतबा हज़रत इमाम हुसैन से भी बुलंद व बरतर है। लिहाजा हम हज़रत इमाम हसन को भी मानते हैं, इमाम हुसैन को भी मानते हैं, उनके बाबा को भी मानते हैं और उनकी अम्मा को भी मानते हैं, और अहले सुन्नत व जमात की ये पहचान है। हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु की वफात के और शहादत के हवाले से भी एक गलत तासुर दिया जाता है कि इनकी बीवी जो है वो उन्होंने इनको जहर दिया। तो ऐसा अकल भी नहीं मानती और तारीखी शवाहद भी जो हैं इस बात का रद्द करते हैं। हज़रत मुफ्ती अहमद यारखा नईमी अल रहमा ने सवाने करबला के अंदर, आपकी ये किताब है और बड़ी मुदल्लल किताब है, मुख्तसर सी किताब है रिसाला टाइप की, तो उसके अंदर हज़रत इमाम अहमद बिन हज़रत इमाम मुफ्ती अहमद यारखा नईमी अल रहमा फरमाते हैं, आप फरमाते हैं कि लोग जो इनकी तरफ मंसूब करते हैं कि आपकी बीवी ने आपको जहर दिया है, तो कहते हैं ये इस वजह से भी पॉसिबल नहीं है कि हज़रत इमाम हसन रदिल्लाह ताला अन्हु जिस वक़्त जहर की वजह से, जहर की शिद्दत की वजह से आप जो है वो शहादत के करीब थे, तो इमाम हुसैन रदिल्लाह ताला अन्हु आपके पास बैठे हुए थे और इमाम हुसैन ने पूछा था कि बरादरी अकबर बताइए आपको किसने जहर दिया है, तो आपने नहीं बताया, आपने फरमाया अगर मैं बता दूं तो तुम कत्ल कर दोगे। कहा जो हुजूर क्यों नहीं कत्ल करूंगा, तो आपने फरमाया मैं नहीं बताता, अगर मैं जिसके बारे में मेरे जहन में है कि वही मेरा कातिल है, अगर मैं उसके बारे में सच्चा हूं तब भी नहीं बताता। जब इमाम हसन ने नहीं उसका नाम बताया तो ये नाम किधर से इन्होंने घर लिया कि जनाब उनकी बीवी ने जहर दिया है। जो जिनको कत्ल किया, जिनको शहीद किया जा रहा है, वो नाम नहीं बता रहे। तो हजरत आप खुद देखे ना कि जब इमाम हसन ने नाम नहीं बताया, इमाम हुसैन को नाम का पता नहीं है, तो ये जोदा जो है वो हजरत इमाम हुसैन हसन रदिल्लाह ताला की जो जोजा मुतहरा हैं उनके तरफ जो है वो बात को मंसूब करना कि उन्होंने जहर दिया है, ये बिल्कुल गलत है। इमाम हसन ने नाम नहीं बताया, इमाम हुसैन को नाम का पता नहीं है, तो ये तारीख लिखने वालों के नाम का कैसे पता चल गया, बिल्कुल गलत है। ये वाक़ा जो है वो रद्द करने के लिए जो है वो इतना ही काफ़ी है कि अकल भी इसको नहीं मानती, इसलिए भी नहीं मानती कि इमाम हसन रदिल्लाह ताला अन्हु कसीरु तजव्वुज थे, यानी बहुत ज़्यादा शादियां करने वाले। हजरत मौलाए कायनात अलीउल मुर्तज़ा रदिल्लाहु ताला अन्हु मिंबर पर बैठे हैं कुफे के मस्जिद में और फरमाते हैं लोगों हसन को जो है वो अपनी बेटियां और अपनी बहनें ना दिया करो, इनके साथ निकाह ना करवाया करो, ये कुछ अरसा रख के तलाक देते। तो एक बुजुर्ग मजमे में खड़े हो गए, कहने लगे हजरत हम तो फिर भी इनके साथ निकाह करवाएंगे अपनी बच्चियों का, ताकि हमारी निस्बत अहले बैत के साथ कायम हो जाए, हमें परवाह नहीं है कि ये रखें ना रखें, लेकिन हम इसलिए करवाएंगे कि हमारा, हमें ये सआदत हासिल हो जाए कि हमारे घराने को भी अहले बैत के घराने के साथ एक निस्बत है।
तो इस वजह से वो तो खवातीन ये ख्वाहिश रखा करती थी, और वो जो नौजवान लड़कियां थी, दोशीजा लड़कियां, वो ख्वाहिश रखा करती थी कि हम हजरत इमाम हसन की जो है वो दुल्हन बन जाएं, और इस पर वो सआदत समझा करती थी। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि उनकी कुर्बत में रहने वाली जो इस सआदत से जो है वो बहरामंद है, वही ये ख्याल रखे कि मैं इसको जहर दे दूं? ये बिल्कुल गलत मामला है। इस तरह की, इस वाक्य की कोई असल नहीं मौजूद। लिहाजा हम सबको सही मानों में ये अकीदा रखना चाहिए कि हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु को जो जहर दिया गया है वो आपके दुश्मनों ने दिया है, आपके घर वालों में से किसी ने नहीं दिया। तो 5 रबीउल अव्वल को हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु की जो है शहादत होती है। तो इसी सिलसिले के अंदर इस मजलिस को सजाया गया था। अल्लाह ताला हम सबको इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु की सीरत को अपनाने की तौफीक नसीब फरमाए, और जैसे वो गुस्से को पी जाते थे हमें भी गुस्सा पीने की तौफीक नसीब फरमाए, जैसे लोगों को दरगुदर कर दिया करते हमें भी दरगुदर करने की तौफीक नसीब फरमाए। वमा अलिया इल्लल बलागुल।